हेलो गाइस। अभी मैं आया हूँ एक फ़्रिज के कंप्लेन पर। ये एलजी का फ्रिज है, ये कूलिंग नहीं कर रहा है। तो मैं इसके पीछे खोल के देखा, इसका फ़ैन नहीं चल रहा था, स्लो चल रहा था एकदम। कभी कभी बंद भी हो जाता है बीच बीच में। इसलिए हीटिंग बाहर नहीं निकल पाती है, तो ट्रिप मारता है कंप्रेसर बार बार। तो मैं इसका फ़ैन मोटर साथ में लेके आया हूँ। अभी इसको लगाता हूँ। अभी फ़ैन मोटर लगा दिया हूँ। अभी एकदम अच्छे से चल रहा है।